student, good morning and welcome to Sri Shit Vidyapeeth School. So student, today we are going to start our writing section in English. We have finished with our grammar portion and now it's done. It's time to writing section, okay? So today we are going to learn that how to write a letter. Okay, so the topic is letter writing and please make sure you're noting each and everything in your school note copy and also please do the homework. Okay, if you do this, then you will get to know that how much you understand or not. So, a letter is a written message that can be handwriting or printed on a paper. It is usually sent to the recipient via mail or post in an envelope. Okay, so letter jo hota hai, wo hamesha ek written message hota hai. Ya to hum paper mein likh ke bhejte hai aur ya to fir usko mail karke bhejte hai. Aur usually usko agar hum log paper mein likh ke bhej rahe hai, to wo envelope mein hota hai. Theek hai? So letter are of two types, formal letter and informal letter. A formal or informal letter hai. Ab dekhte hai ki formal letter kya hai. So formal letter, this letter follows a certain pattern and formalities. These they are strictly kept professional in nature and directly address the issue concerned. So formal letter jo hota hai, wo formalities ki hota hai. To this aap apne principal ko likhte ho, administrator ko likhte ho, ya fir kisi newspaper mein likh rahe ho, kisi editor ko likhte ho, doctor, teacher, professor, everything. So ye isme jo hum log official reason ke liye jo likhte hain wo formal letter hai. Okay, so formal letter ke format aise hote hain, let me zoom for you. So to formal letter ka jo format hai, first isme hota hai address of the sender, matlab aap kisko bhej rahe ho uska address, fir date aata hai, fir name of the address, matlab aap jisko bhej rahe ho uska naam, fir address of the address. ठीक है, और उसके बाद सैलिनेशन इज मतलब जैसे रिस्पेक्टेड सर या डियर सर, मैम, जो भी है वो वहाँ लिखोगे. एंड सब्जेक्ट आएगा कि किस सब्जेक्ट के लिए है. अगर सपोज आपको किसी का परमिशन चाहिए तो अप्लाइंग फॉर परमिशन, और या तो फिर आपको कुछ रिक्वेस्ट करना है तो रिक्वेस्टिंग लेटर, ऐसे करके वहाँ पे सब्जेक्ट आएगा. देन इंट्रोडक्शन आएगा, मतलब अपने बारे में, जैसे कुछ भी लिखोगे डियर रिस्पेक्टेड सर या रिस्पेक्टेड मैम, आई डैश ऑफ क्लास इतना एंड रोल नंबर इज इतना, ये सब जो है वो आपका इन्फॉर्मेशन है. ओके, देन बॉडी आएगा कि बॉडी मतलब आपको क्या है, किस चीज़ के लिए आप लिख रहे हो, आपको क्या चाहिए, किस लिए चाहिए वो. एंड कंक्लूजन में आपका ये आएगा कि प्लीज़ लुक आफ्टर दिस मैटर, ये वो सब आएगा. ठीक है, और उसके बाद क्लोजिंग में होगा कि आई होप यू विल ड्रैग योर अटेंशन इन टू दिस. इस टाइप का जो क्लोजिंग होता है ना, योर्स फेथफुली, योर ओबीडिएंटली, थैंकिंग यू, ये सब क्लोजिंग है. एंड देन नेम ऑफ द सेंडर, तुम्हारा नाम, तुम जो लिख रहे हो तुम्हारा नाम चाहिए वहाँ पर. ओके, सो दिस इज फॉर्मेट ऑफ फॉर्मल लेटर. So now, let's see, this is a letter, a formal letter I have mentioned over here. So let us read, request letter to the principal for permission. यहाँ पे letter का topic क्या है कि principal से request कर रहे हैं कुछ एक permission के लिए. So let's see, to मतलब to the principal, फिर तुम्हारा नाम, then address, then date, subject, उसके बाद ही start होता है salinations के साथ. ठीक है, डियर सर, माई नेम इज़ आकाश भार्गव एंड आई एम स्टडिंग इन क्लास 9. ये जो है ये अपने बारे में इंट्रोडक्शन किया है कि मेरा नाम आकाश भार्गव है, मैं क्लास 9 में पढ़ता हूँ. आई एम फ्रॉम सेक्शन ए, माई रोल नंबर इज 6. ठीक है, आई एम राइटिंग दिस लेटर टू सीक परमिशन फॉर द अपकमिंग साइंस इवेंट. तो वो ये लेटर क्यों लिख रहा है, परमिशन लेने के लिए कि उसको साइंस का जो इवेंट आ रहा है उसमें उसको परमिशन चाहिए. Where I was selected among 650 students, जहाँ पे वो select हुआ है 650 students के साथ. This event will take place on Friday, 3rd March during the school time. So ये बता रहा है कि ये जो event है वो Friday को होगा, 3rd March को school timing में. And the venue of this event is T Nagar. तो venue मतलब कहाँ हो रहा है, जहाँ held हो रहा है, तो वो कहाँ पे हो रहा है, T Nagar में. Okay? So अब यहाँ पे वो conclusion दे रहा है. I will have to miss my regular classes that day and I will be possibly respecting a school. Please grant me one day leave and grant permission to attend the event.
अब वो वहाँ पर ये बता रहा है कि मेरे को अगर मैं वहाँ जाऊँगा तो मेरा स्कूल जो क्लासेस है वो मिस होंगे, बट मैं अपने स्कूल को बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ, तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि प्लीज़ मुझे एक दिन का लीव दीजिए सो दैट मैं वो इवेंट में पार्ट ले पाऊँ। ओके, अब यहाँ पे वो क्लोजिंग कर रहा है, वेटिंग फॉर योर कमेंट रिप्लाई, थैंक्स थैंक्स आकाश भार्गव। सो ये जो था वो वहाँ पर थैंक यू बोलने के बाद उसको वो ये अपना क्लोज कर दिया लेटर। ओके, लास्ट में नेम इज मस्ट, अगर आप नाम नहीं डालोगे तो फिर कुछ वहाँ, क्योंकि वहाँ नाम के बाद सर वहीं अगर साइन करते हैं, अगर आपको परमिशन मिल जाता है तो सिग्नेचर वहाँ होता है आपके नाम के पास, तो नाम इज मस्ट, नेम इज मस्ट। नाउ लेट अस सी द फॉर्मेट ऑफ इनफॉर्मल लेटर। ठीक है, इनफॉर्मल लेटर क्या होता है, दिस आर पर्सनल लेटर, दे नीड नॉट फॉलो एनी सेट पैटर्न और एनी फॉर्मेलिटीज, दे कंटेन पर्सनल इन्फॉर्मेशन और रिटन कन्वर्सेशन। अब इसमें कोई फॉर्मेलिटीज़ की ज़रूरत नहीं होती, कुछ सेट ऑफ इन्फॉर्मेशन का ज़रूरत नहीं है ज़्यादातर, ये जस्ट एक पर्सनल इन्फॉर्मेशन और कन्वर्सेशन के लिए होता है। ओके, सो दिस इज़ द फॉर्मेट ऑफ योर इनफॉर्मल लेटर। कैसे आएगा, सबसे पहले है एड्रेस, नेम, ओपनिंग, बॉडी, कंक्लूजन, देन वहाँ पे बॉडी ओपनिंग बॉडी क्लोजिंग, देन बेस्ट ऑफ दिस यहाँ पे जो है वो नाम वगैरह आपका लास्ट में एंड। ठीक है, सो दिस इज द फॉर्मेट ऑफ इनफॉर्मल लेटर। नाउ लेट अस सी, जैसे ये फ्रेंड को लेटर एक भेज रहा है, डेट वहाँ पे दे दिया, यहाँ पे ग्रीटिंग दे दिया कि डियर सारा। अब इसका बॉडी है देखो, लास्ट में सिग्नेचर लाइक अपना नाम ही लिखना पड़ता है सिग्नेचर में। ओके, सो ये जो है बॉडी देखो, हाउ आर यू, आई होप यू आर हैविंग फन इन स्कूल, हैव यू मेड एनी न्यू फ्रेंड, आई हैव मेड लॉट्स ऑफ फ्रेंड एट स्कूल, आई एम प्लेइंग फुटबॉल दिस ईयर, आर यू प्लेइंग एनी स्पोर्ट्स, आई होप दैट यू विल राइट बैक सून, आई मिस यू। सो ये जो था एक फ्रेंड अपने फ्रेंड को लिख के बोल रहा है कि मे बी इसका स्कूल चेंज हुआ या जो भी हो, तो पूछ रहा है कि तुमने स्कूल में कितने फ्रेंड बनाए हैं, मैं यहाँ पे फुटबॉल खेलता हूँ, तुम भी खेल रहे हो क्या, क्या कर रहे हो, मैं तुमको मिस करता हूँ, आई होप कि तुम रिप्लाई भेजोगे। सो ये जो था बॉडी में, इतना छोटा भी हो सकता है, आप लेंदी भी लिख सकते हो। ये जो होता है यूजली आप फ्रेंड के लिए, ग्रैंड मदर, पेरेंट्स, मम्मी पापा, ये सब के लिए लिखा जाता है। सो ये आप अपने हिसाब से लिख सकते हो, ठीक है, आपको कितने में कंप्लीट करना है, आपको क्या बोलना है, यहाँ डायरेक्ट बात होती है, मतलब डायरेक्ट कन्वर्सेशन होता है। उसके बाद क्लोजिंग है योर फ्रेंड एंड सिग्नेचर मींस योर नेम। ओके, सो आई होप यू अंडरस्टैंड दिस वीडियो, थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे, एंड यू हैव टू डू द होमवर्क एज वेल, यू हैव टू राइट टू फॉर्मल लेटर्स एंड टू इनफॉर्मल लेटर्स इन योर होमवर्क कॉपी, सो दैट यू विल बेटर अंडरस्टैंड। इफ यू हैव एनी प्रॉब्लम यू कैन tell to your class teacher or your contact teacher so that they will help you. Okay, so thank you and have a nice day. Bye bye.